हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम गगन वर्मा, रूबी एग्जीक्यूटिव इन इंडस विवा। आज मैं एक बार फिर आपके सामने आया हूँ एक बहुत अच्छी और ज़बरदस्त टेस्टिमनी लेके। ये हमारे डिस्ट्रीब्यूटर हैं पंजाब के लहरा जगह के मिस्टर दिनेश। ये काफ़ी टाइम से हमारे साथ जुड़े हुए थे, लेकिन अभी तक उस लेवल पे काम नहीं कर पा रहे थे क्योंकि इनका कहना था कि अगर प्रोडक्ट का रिजल्ट मेरे घर में आएगा तो मैं अच्छे से काम करूँगा। तो बाय गॉड ग्रेस एक बहुत अच्छा रिजल्ट आया इनके घर में। इनकी मदर को पिछले 3-4 साल से एलर्जी की प्रॉब्लम थी। एलर्जी भी इस हद तक कि अगर ये आटा भी छानते थे तो उससे भी एलर्जी थी। तो बीइंग अ लेडीज अगर उनको आटा छानने से प्रॉब्लम, तो आप सोच सकते हैं कि घर में अगर खाने नहीं बनेगा तो घर वाले भी कितना सफर करेंगे। इसके अलावा इनको टमाटर से, फ्रूट से, हरी सब्जियों से, मतलब कहने का मतलब हर वो खाने वाली पीने वाली चीज जो शरीर को फायदा देती है लेकिन इनको नुकसान करती थी, जिसकी वजह से ये 3-4 सालों से सफर कर रहे थे और बहुत अच्छा इलाज इन्होंने जगह जगह कराया, बट आज तक कोई रिजल्ट नहीं आया। और मैं दिनेश जी से पूछना चाहूंगा कि जब हमने इनको आईपल्स रिकमेंड किया और इन्होंने विश्वास करके हमारी बातों पे अपनी मदर को देना स्टार्ट किया तो क्या रिजल्ट आया। दिनेश जी। नमस्कार दोस्तों। पहले तो मैं बता दूं कि जो मेरी मदर हैं उनको बहुत ये लगभग 3-4 साल से इनको एलर्जी थी और जिनका इलाज 3-4 साल से चल ही रहा था, पर उसके बावजूद भी कोई भी इनको फ़ायदा नहीं हुआ। जब तक दवाई चली तब तक तो सब कुछ ठीक था, और उसके बाद में फिर वही दिक्कत आने लग गई। तो इनको जब इलाज की बात हुई तो डॉक्टर ने बताया कि इनको चेकअप करना है। तो उस चेकअप के लिए दौरान डॉक्टर ने एक ही दिन में और 2 घंटे के अंदर अंदर 100 सुई लगी थी, जिसके लिए उनका ब्लड टेस्ट हुआ था। तो उसके बाद में भी 3 साल लगातार इनके जो इंजेक्शन लगे और 3-4 साल का जो उन्होंने बताया उसमें उसके दौरान हमने जो भी इलाज था वो करवाया। और उसके बाद में जब वो इलाज पूरा हो गया तो हमें ये था कि हाँ रिजल्ट हमें मिलेगा, पर उस इंजेक्शन को बंद करने के बाद में भी फिर वही दिक्कत आने लग गई। और उसके बाद में मैंने इस आईपास को लेना स्टार्ट किया। तो मेरी मदर ने अभी तक 3 बोतलें पी चुकी हैं और 3 बोतलों के बाद में अभी तक ना तो कोई इंजेक्शन लगाया है ना ही कोई दवाई ली जा रही है। तो इससे मेरे को बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। तो मैं भी यही सोच रहा था कि जब तक इसका कोई मेरे घर में रिजल्ट नहीं आएगा तब तक मैं कोई काम नहीं करूंगा, क्योंकि पहले अपने ऊपर ही अगर विश्वास बनता है तभी मैं किसी को आगे दे सकता हूं। तो अब मेरे को इस पे विश्वास बन चुका है, तो अब मैं इसका पूरा जो इंडस विवा का जो कंपनी का काम है वो पूरे अपने मन से करूंगा और इसको आगे बढ़ाने की कोशिश करूंगा पूरी पूरी। तो मदर जी, आपको जब इंजेक्शन लगे थे वो उन्होंने बताया कि 100 सुइयां लगी थी आपको। 100 इंजेक्शन एक ही बार में लगे थे? एक ही बार में लगे। कहाँ पे लगाए थे? ये डंडे हाथ में लगा, ये 50 डंडे में 50 डंडे। 50 इंजेक्शन इनके राइट हैंड में, 50 इंजेक्शन लेफ्ट हैंड में विद इन 2 आवर्स। आप सोच सकते हैं कि एक इंसान के अंदर अगर एक बार इंजेक्शन लगे तो कितना पेन होता है। इनको 2 घंटे के अंदर 100 इंजेक्शन लगे थे टेस्ट करने के लिए कि किस लेवल की एलर्जी है जो जा ही नहीं रही है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारा जो ये प्रोडक्ट है आईपल्स किस लेवल का एक मिरेकल प्रोडक्ट है और कहां कहां पे ये क्या क्या करके आ जाता है हमें खुद नहीं पता चलता। तो थैंक्स टू इंडस विवा, थैंक्स टू आईपल्स, थैंक्स टू ऑल। थैंक यू।